बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। आज हम सीखने वाले हैं कि किस तरह से हम अपनी गाड़ी के रेडिएटर सिस्टम को फ्लश कर सकते हैं, किस तरह से हम उसको मेंटेन कर सकते हैं और इंजन कूलेंट के बारे में सीखेंगे कि वो क्या है और उसको किस तरीके से गाड़ी में इस्तेमाल किया जाता है। क्योंकि मैं कराची में रहता हूँ, तो यहाँ का मौसम ज़्यादातर गर्म ही रहता है और हम नॉर्मली एसी के साथ ही गाड़ी चलाते हैं। तो इसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आपकी गाड़ी का कूलिंग सिस्टम एफिशिएंट हो और मुकम्मल तौर पे सही चल रहा हो। तो दोस्तों, इस वीडियो को एंड तक देखिएगा और अपने कमेंट से मुझे ज़रूर बताइएगा कि मेरी इस वीडियो से आपको कितनी इन्फॉर्मेशन मिली और मैं आगे आने वाली वीडियोस में अपनी कमियों को और अच्छा कर सकूँगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, गाड़ी का कोई भी काम करने से पहले हमें सेफ्टी मेजर्स का ख़ास ख्याल रखना होगा। हाथों पर ग्लव्स ज़रूर पहन लें ताकि आपके हाथों को कोई नुकसान ना पहुँचे। और हमने पुराना कूलेंट निकालने के लिए एक टब ले लेना है ताकि जो हमने कूलेंट निकालना है वो फर्श या ज़मीन पर ना गिरे और उससे हमें काम करने में कोई मुश्किल ना हो। तो आप लोग भी इसी तरह का कोई टब ले लीजिए जो आम तौर पर हमारे घरों में अवेलेबल होता है। गाड़ी के नीचे रेडिएटर की साइड पे एक नॉब लगा हुआ होता है। नॉर्मली ये नॉब हर रेडिएटर में मौजूद होता है। इस नॉब को एंटी क्लॉकवाइज घुमाने से ये खुल जाएगा और इससे इंजन का जितना भी कूलेंट है वो सारा रेडिएटर के थ्रू बाहर आ जाएगा। आपने ख्याल ये करना है कि जब आप इस नॉब को खोलें तो आपने अपने चेहरे को बचाना है और कोशिश ये करनी है कि इंजन आपका ठंडा हो। कूलेंट अगर गर्म होगा तो उससे आपके हाथ को नुकसान पहुंच सकता है। रेडिएटर के नॉब को फिजिकली इंस्पेक्ट करने से आप लोग साफ देख सकते हैं कि ये कितना गंदा हो रहा है। तो बहुत ज़रूरी है कि इस नॉब को भी हम लोग साफ़ करने लगाने से पहले, और इसके अंदर एक वॉशर भी लगा हुआ है तो उसको भी इंस्पेक्ट कर लेंगे कि वो ठीक से सील बना रहा है या नहीं, वरना ये होगा कि आप दोबारा लगाएंगे और रेडिएटर लीक करेगा। मैंने इस नॉब को टूथब्रश की मदद से साफ़ कर लिया है और जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये खासा साफ़ हो चुका है। और जब जितनी देर में मैंने इसको साफ़ किया है उतनी देर में हमारे रेडिएटर का सारा कूलेंट भी बाहर आ गया था। आप देख सकते हैं कि ये कितना गंदा लग रहा है। मैं आपको अभी करीब से भी दिखाता हूँ। आप देख सकते हैं कि ये कितना येलोइश कलर का टोन हो गया है इसका, जबकि ओरिजिनली जब इंजन कूलेंट मैंने डाला था तो ये डार्क ग्रीन कलर का था। तो अब वक्त आ गया है कि हम इसको चेंज कर सकते हैं। दोस्तों, मैंने इंजन कूलेंट निकाल लिया है कम्प्लीटली और आप देख सकते हैं कि ये अपर होस पाइप है जो रेडिएटर से इंजन के थ्रू जा रहा है और मैंने पेंचकस की मदद से इसको खोल लिया है। तो अब हम इसको बाहर निकालेंगे। पहले इंजन की तरफ से बाहर निकाल लेते हैं और आप देख सकते हैं कि अंदर इस पाइप के कितना जंग लग गया है, जबकि ये रबर का पाइप है और जहाँ पे ये टच हो रहा है इंजन के साथ उस पर भी खासा रस्ट आ चुका है, जिसको हम नेक्स्ट टाइम पाइप इंस्टॉल करने से पहले उसको साफ़ कर लेंगे
और ये रेडिएटर की साइड से भी मैं इसको निकाल लूँगा। और आप इस तरफ से भी देख सकते हैं कि इंजन कूलेंट होने के बावजूद इसके अंदर कितना ज़ंक आ गया है। तो अगर आप टैप वाटर यूज़ करेंगे तो आप अंदाज़ा ही लगा सकते हैं कि कितना ज़्यादा ज़ंक आ सकता है इसके अंदर। मैंने इस पाइप को सर्फ और टूथब्रश की मदद से काफ़ी साफ़ करने की कोशिश की है और ये अच्छा खासा साफ़ हो गया है एक साइड से। जबकि दूसरी साइड से मैंने अभी इसको साफ़ नहीं किया, तो आप देख सकते हैं सिर्फ पानी लगने से ये इस हद तक साफ़ हुआ है। और मैं इसको एक दो दफ़ा और साफ़ करूँगा लगाने से पहले, जो कि मैं इस वीडियो में नहीं दिखाऊँगा। तो दोस्तों, मैंने इंजन की साइड पे जो पाइप लगने की जगह थी, उसको मैंने रेगमाल की मदद से साफ़ कर लिया है। तो आप देख सकते हैं कि अब बिल्कुल भी रस नहीं है। तो चलिए अब हम अपना होस पाइप फिट कर लेते हैं। पहले हम इंजन की तरफ से फिट कर लेंगे और उसके क्लिप को उसकी जगह पर बिठा देंगे। और उसके बाद रेडिएटर की साइड वाला हिस्सा हम फिट कर देंगे और उसका क्लिप भी उसके ऊपर बैठा देंगे। और कूलेंट भरने से पहले हम पेंचकस की मदद से इन रिंग्स को टाइट कर लेंगे। दोस्तों, हमने पाइप फिट करने के बाद इंजन कूलेंट रिजर्वॉयर बॉटल भी साफ़ कर ली थी और अब हम उसको वापस से फिट कर लेंगे। और लगाते वक्त ये ध्यान रखेंगे कि बॉटल को कहीं से नुकसान ना पहुँचे। और उसका कैप भी ठीक से हम प्लेस कर देंगे और पाइप्स को भी ध्यान से देख लेंगे कि वो कहीं से लीकेज तो नहीं है। मेरी गाड़ी में इस तरह का कोई इशू नहीं है, तो मैंने एज़ इट इज़ उसको उसकी जगह पर लगा दिया है। सारी फिटिंग्स को एक दफ़ा अच्छे से चेक करने के बाद अब हम इसमें कूलेंट शामिल करेंगे। मैंने इस वक्त एइज़न का 50-50 फार्मूला यूज़ कर रहा हूँ मैं, और मैं कोशिश करूँगा कि मैं इसके अंदर एटलीस्ट 2 लीटर्स कूलेंट डाल दूँ और उसके बाद इसके अंदर मैं वाटर ऐड करूँगा। और ध्यान रखना है दोस्तों कि इसके अंदर हमने टैप वाटर बिल्कुल भी नहीं डालना है, क्योंकि टैप वाटर के अंदर मिनरल्स होते हैं और उसकी वजह से ही आपके इंजन में और रेडिएटर में जंग लगने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और आपने ख्याल रखना है कि जिस वक्त आप ये कूलेंट शामिल कर रहे हो रेडिएटर में, आपने उसके होस पाइप को कंटिन्यूसली प्रेस करते रहना है। उससे होगा ये कि जब आप रेडिएटर के अंदर कूलेंट डाल रहे होते हैं, तो रेडिएटर में पहले से मौजूद हवा और बबल्स, एयर बबल्स बाहर आ जाते हैं, जिससे आपके इंजन के अंदर चलाते वक्त उन एयर बबल्स की वजह से कूलेंट को फ्लो होने में कोई दुश्वारी नहीं होती और अच्छे से पूरा इंजन के अंदर सर्कुलेट कर लेता है इंजन कूलेंट। दोस्तों, आप लोग चाहें तो इसके अंदर पानी ना भी मिलाएं और कम्प्लीटली आप इसके अंदर रेडिएटर के अंदर अपने इंजन कूलेंट भी ऐड कर सकते हैं। ये टोटली आप पर डिपेंड करता है कि आप किस तरीके से रखना चाह रहे हैं। बेहतर तो ये है कि आप 70 और 30 का रेशो रख लें। और अगर आप बहुत ही अच्छा वाला कूलेंट डाल रहे हैं, तो आप लेते वक्त दुकानदार से भी मशवरा कर सकते हैं कि अगर वो डाइल्यूटेड है तो आप उसके अंदर कुछ नहीं मिलाइए और सिर्फ इंजन कूलेंट डाल लीजिए। और तो अगर वो प्योर कूलेंट है तो फिर आप उसके अंदर 50-50 का रेशो या 70-30 का रेशो रख सकते हैं, जिसमें 70% आपने इंजन कूलेंट रखना है और 30% आपने वाटर रखना है। और कोशिश करिएगा टैप वाटर ना हो, आप पीने का साफ पानी जो कि मिनरल वाटर आपके पास आता है, नेस्ले एक्वाफाइना यूज़ कर सकते हैं। मैंने 2 लीटर इंजन कूलेंट ऐड करने के बाद उसी वाटर बॉटल के थ्रू 1 लीटर इसके अंदर मिनरल वाटर डाल रहा हूँ, जो कि मेरे पास एक्वाफीना का है। और प्रोसेस बिल्कुल वही है दोस्तों, आपने कंटिन्यूसली इसके होस पाइप को प्रेस करते रहना है ताकि जितने भी एयर बबल्स हैं वो बाहर आ जाएं। ख्याल आपने ये करना है कि जब आपने रेडिएटर को कम्प्लीटली फ्लश कर लिया है और उसके अंदर इंजन कूलेंट और वाटर को ऐड करने के बाद आपने रेडिएटर का कैप लगाने से पहले रेडिएटर के कैप को भी क्लीन कर लेना है। और उसको लगाने से पहले आपने इंजन को एक दफ़ा स्टार्ट कर लेना है और स्टार्ट करके आप छोड़ दीजिए, क्योंकि स्टार्ट होने के बाद इंजन वापस से सक्शन बनाएगा और वो कूलेंट आहिस्ता आहिस्ता अंदर की तरफ सर्कुलेट होना शुरू हो जाएगा, जिसकी वजह से लेवल नीचे जाएगा। जब लेवल नीचे जाए तो आपने आहिस्ता आहिस्ता उसके अंदर थोड़ा थोड़ा टैप वाटर, या फिर अगर आपके पास थोड़ा सा कूलेंट मौजूद हो तो आप कूलेंट को भी ऐड कर सकते हैं। और जब आपको महसूस हो कि लेवल आपका पूरा हो गया है, तो फिर आप कैप को लगा सकते हैं। जिस वक्त पानी सर्कुलेट कर रहा होगा उस वक्त थोड़े से एयर बबल्स बनेंगे, तो आपने परेशान बिल्कुल भी नहीं होना है। वो इसी वजह से हो रहा है कि गाड़ी के अंदर जो एक्स्ट्रा एयर बबल्स रह गए हैं वो बाहर आ रहे होते हैं। तो देखा आप लोगों ने दोस्तों, कितना आसान है अपनी गाड़ी का रेडिएटर फ्लश करना और उसके अंदर इंजन कूलेंट को यूज़ करना।
तो दोस्तों, अगर मेरी ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी ये इन्फॉर्मेशन शेयर कीजिए ताकि वो लोग भी इसके थ्रू अपनी गाड़ी को खुद से मेंटेन कर सकें। और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि मेरे आगे आने वाली वीडियोस की इन्फॉर्मेशन आपको बर वक्त मिलती रहे। अल्लाह हाफ़िज़।